हमारे सामने गाड़ी है N250 पल्सर N250 और 2022 मॉडल है। मैं दिखा देता हूँ, सेल के लिए है भाई, सेल हो रही है भाई। जो भी लेना चाहे वो कमेंट में जो है इंस्टाग्राम पिन कर दिया है। और किलोमीटर चली हुई है 7989 किलोमीटर चली हुई है। और इसमें मॉडिफिकेशन भी हो रखी है। तो सबसे पहले मॉडिफिकेशन ये हो रखी है, इसमें फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ है भाई, SC प्रोजेक्ट। एक बार मैं आपको साउंड सुना देता हूँ। ये भाई बिना रैप करने पे, और रैप करने पे देखो कुछ इस तरह की आवाज़ आने वाली है।